नहीं तो 15-17 छक्का मारी जे यार। બહુ હેપી લાઈફ હારું મેં તો એવું વિચારતો હતો આઈલેન્ડ જીતી જાય તો સારું મજા આવે लोकेशन मार्क पटेल ने इमरान मलिक ने तो लाल लाल कर दिया बोला एक गेम के जीत हमारा हाथ ना किल क्यों हो रहा है किधर है हाँ लोकेशन मार्क किधर लोकेशन मार्क पक्का आराम ओके तो आना आराम से नीचे या ऊपर बंदा आ गया दूसरा हम्म मेरे को चाहिए I got supplies. 2 नंबर मैं नहीं है थैंक यू Watch out. क्या दो स्कोर रुको ना Marked a location.
तुम लोगों का रिकॉल ठीक है। भाई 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 मैं मारूंगा वो दोनों। Awesome. चलो मैं कोई नहीं। कोई नहीं है। कि भाई ये खड़ी थी। मैं चला गया। हम जाओ तो ड्रॉप पे Watch out. ड्रॉप मैंने ओपन भाई कर भाई दिया तुम ना। लेके आओ। आला भाई तुम लेके आओ गाड़ी। ड्रॉप लेके आए हम तो लोग। आप मैं यूज नहीं करता हूँ तो मैं ये यूज कर सकता। मैं नहीं हूँ भाई बोला। रुक जा आ रहे। चल जा दे ने। आया तो बंदा। नहीं अभी दिख नहीं रहे देख के बताएंगे। है। आगे बंदे आगे ट्रिपल वेयर हाउस से। कौन चल वे ये रहा Marked a location. I need a stock. ठीक है। Danger ahead. अंदर बंदा है। बंदा आ गया। एक बंदा नॉक भाई को रिवाइव दो। कोई चला दू टाइगर कर रिवाइव दे भाई क्या दी। हम सही सलामत जोन निकल लेंगे।
ऊपर ऊपर बंदे, एक मिनट, उसको उसको देते हैं। Watch यार एक out! ऊपर। ये शो ऑफ नहीं हो रहा, चलो ना सोन, चलो गाड़ी। उसने भी गाड़ी काटी। सही सही साथ किल का कह रहा था ना, तेज भाई एक की किल नहीं गया। चल चलो गाड़ी निकाल। चलो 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 चलो, तेरी चाल। चल मैंने अपनी गाड़ी ले। मैंने Watch एमटी out! इस ऐसे लेना। बोला तू यार उंगुले में केम में ऊना करने लिए जॉइन कर भाई। Watch out! एमटी को कर एमटी आपको करो। ले गाड़ी ले, ऊपर है ऊपर है, फिर एक ऊपर है मारी था। चला चला ऊपर वहां पे 4 नंबर है। मगत बगड़ना है गुला मारो। लेकिन कीधु ही ना कह रही यार, अकेला बंदा ओपन में ना हो। तू यार तू भाई वधी महाफरी वधी। इथे नॉक नाही, इथे नॉक नाही, खाली कवर दे खाली। एक Marked पीछे a बंदा शायद। location. बाकी है नहीं नहीं ऑलरेडी। तू बंदे गाड़ी लेके आओ। गाड़ी वहां पे थी ने। Watch out! बोली क्या, बड़ी गाड़ी बड़ी गाड़ी। इधर बगी है। चलो चलो, तुम बग्गी लेके आ जाओ, फोन नंबर तुम्हारे। अबे पीछे से पड़ गई यार, पीछे से पड़ गई। यूएमपी वाला कौन? ये बोटा मारो बोल पास में देखो मन। भाई उधर ही जाएगी होंडा सीधा।
उधर एक बंदा है भाई, स्क्वाड हाउस पे जा। Healing कर दे। ये कवर दो ना तुम लोग, क्या कर रहे हो? चल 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 ऊपर चल। जोन तेरे पे ही होगा, रुक जा। हो रहा रीच के पास देखो, माँ काट देने। ग्लिच चला बेंचो। नहीं नहीं 3, वो 3 है, तुम 3 हो। वहाँ पे बंदा है। जोन Watch तुम out! लोगों पे ही ओके होगा, ठीक है। इधर हुआ थोड़ा आगे बस। अच्छा है, ऐसा पोजीशन ले ले जहाँ वो वाला आगे थोड़ा और। नीचे बंदा देखना। जय मन्या जल्दी। Location marked. Danger ये ahead. बाजू। इस साइड आ जा। भाई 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 को नहीं मार रहा। मार दे। हेलो हेलो बग्गी आया। चूतिए गाड़ी वाला है। ले गाड़ी फोड़ेगा, क्या कर रहे हो बे? मारना नीड वगैरह कुछ है नहीं क्या तुम लोगों को? भाई तुम लोग यार ना मरने वाले हो यार सही में। मर मार बोल रहा हूँ। ये नो होगा। मैं क्या मैं जा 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 जा।